उसके पेरेंट्स ने सर रिजेक्ट कर दिया कि ये शादी नहीं हो सकती। अच्छा तो सर उसके बाद हमने डिसाइड किया कि हम लोग घर से भाग जाएंगे। अच्छा सर मैं स्टेशन पे बैग लेके गधे जैसा इंतजार कर रहा था। अच्छा सर मैं किसी और ट्रेन के सामने खड़ा हूँ, वो किसी और ट्रेन में बैठ के चली गई। उसके बाद सर मेरे एक दोस्त ने बताया उसकी शादी हो गई। अच्छा, तो फिर बाद में फिर मुलाकात नहीं हुई उससे? बाद में मुलाकात हुई सर, एक मॉल में देखा तो उसके हाथ में बच्चा था।